वेलकम टू बैक माई चैनल। दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बताएंगे कि व्हाट्सअप पे ऑडियो जो हमें कोई मैसेज करता है, ऑडियो वॉइस मैसेज, वो नहीं चल रहा है। अगर हम किसी को सेंड करना भी चाहते हैं वो भी सेंड नहीं हो रहा है, वॉइस रिकॉर्डिंग नहीं हो रहा है। मतलब कि फ्रेंड्स हमको कोई वॉइस रिकॉर्डिंग मैसेज सेंड किया है, नॉट वर्किंग, मतलब कि वो चल नहीं रहा है। ओके, हम किसी को सेंड करना भी चाहते हैं वो भी नहीं हो रहा है, तो घबराने की कोई बात नहीं है। आप इसको वॉइस रिकॉर्डिंग प्रॉब्लम या फिर जो भी इशू हो आज इस वीडियो में सही करके बताएंगे। तो सबसे पहले काम कीजिए, अपने फ़ोन में से प्ले स्टोर ओपन करके व्हाट्सएप को अपडेट कर लीजिए। क्या होता है कि व्हाट्सएप ओल्ड वर्जन हो जाने के कारण भी ऐसा कुछ इशू आ सकता है। ओके, इसके बाद मैं सॉल्यूशन भी बताऊंगा। तो सबसे पहला काम कीजिए, आप इसको अपडेट कीजिए व्हाट्सएप ओपन करके। मैंने अभी जस्ट पहले अपडेट किया हूं, इसीलिए मुझे अपडेट का ऑप्शन नहीं दिख रहा है। ये वीडियो बनाने से पहले मैंने इसको अपडेट किया था, ठीक है, व्हाट्सएप को। अब दोस्तों इसको सोल्यूशन कैसे करना है, सही करने के लिए सिंपल से अपने फ़ोन का सेटिंग ओपन कीजिए। कोई भी कंपनी का फ़ोन हो, सिंपल से अपने फ़ोन का सेटिंग ओपन कीजिए। सेटिंग में आपको ऐप का ऑप्शन ढूंढ लेना है। ऐप का ऑप्शन ऊपर नीचे कहीं भी देखने के लिए मिल जाएगा। सिंपल से ऐप वाले ऑप्शन पे आके क्लिक कर लीजिए। दोस्तों हर कोई एप्लीकेशन यहाँ पे दिख जाएगा, तो सिंपल से आपको व्हाट्सएप पे क्लिक करना है, ठीक है। आपको व्हाट्सएप ढूंढ लेना है और व्हाट्सएप पे क्लिक करने के बाद सबसे पहले फोर स्टॉप कीजिए। फोर स्टॉप का ऑप्शन यहाँ पे दिखेंगे, इससे आपका जो भी व्हाट्सएप पे वायरस वगैरह चल रहे थे वो क्लीन हो जाते हैं फोर स्टॉप करने से। अब यहाँ पे दोस्तों फोर स्टॉप तो हम कर लिए, यहाँ तक जो भी प्रोसेस था कर लिए। इसके बाद आपको यहाँ पे परमिशन के ऑप्शन पे आना है। परमिशन का ऑप्शन यहाँ पे दिख रहा है, देख सकते हैं नोटिफिकेशन के नीचे में। इजीली आपको यहाँ पे क्लिक करना है और यहाँ पे ध्यान से देखिए क्या करना है। आपको यहाँ पे गाइस एक माइक्रोफोन का ऑप्शन दिखेगा, जिसको हम ऑडियो रिकॉर्डिंग बोलते हैं, माइक्रोफोन से ही होता है। ये आपका डोंट अलाउ होगा, तो आपको एक ऑप्शन मिलेगा अलाउ ओनली व्हेन यूज दिस ऐप। ओके, इस पे आप क्लिक कीजिए फर्स्ट वाले पे, और जैसे आप इसको अलाउ कर लोगे ये आपका माइक्रोफोन का इशू सॉल्व हो जाएंगे। और यहाँ पे ये सब और ऑप्शन देख लेना कि अलाउ तो डोंट अलाउ तो नहीं है, ठीक है। आप उस पर क्लिक करके अलाउ वगैरह कर लेना, माइक्रोफोन या फिर माइक्रोफोन का जो ऑप्शन है ये मेन ही है। अब इसके बाद आप यहाँ पे व्हाट्सएप को ओपन करके ट्राई करना गाइस, वॉइस रिकॉर्डिंग सुनने का या फिर वॉइस रिकॉर्डिंग किसी को सेंड करने का। आपका 100% सारा कुछ होगा। मैं ये कर चुका हूँ पहले से ही, मैंने वीडियो बनाने से पहले ट्राई किया था और ये सब करके देखा और मेरा भी सही हो गया, ठीक है। आप भी ट्राई कीजिएगा, 100% सही होगा। अगर आपका सही नहीं होता है तो हमसे कमेंट में बात भी कर सकते हैं, हमसे कोई सवाल हो तो पूछ भी सकते हैं। थैंक यू सो मच। देख सकते हैं कि यार